दोस्तों, स्पर्म वेल की आवाज की वाइब्रेशन इतनी ज्यादा होती है कि अगर कोई इंसान इसे करीब से सुन ले तो उस इंसान की न सिर्फ मौत हो जाती है बल्कि उसके जिस्म के टुकड़े टुकड़े हो जाते हैं। आइए अब आपको सुनाते हैं स्पर्म वेल की असली आवाज। दोस्तों, स्पर्म वेल की आवाज तो आपने सुन ली। आइए अब आपको सुनाते हैं दुनिया के सबसे बड़े जानवर यानी कि ब्लू वेल की असली आवाज।